پروسیسنگ ہوگی متعلقہ جو میئرز ہیں اس میں سے وہ گزرے گا دین آؤٹ پٹ نکلے گی, آؤٹ پٹ ڈائریکٹ نہیں نکلتی. تو سمپلی اسی طریقے کار سے جیسے ہر چیز کا ایک پروسیس ہے آؤٹ پٹ نکالنے کا, اس کا پروسیس ہے. آپ یہ لازم و ملزوم کر لیں کہ 20 لوگوں کو کال کرنی ہی کرنی ہے. اب کال کے بھی دو طریقے ہو سکتے ہیں, فون پہ بھی کال ہو سکتی ہے اور فیس ٹو فیس بھی ہو سکتی ہے. فیس ٹو فیس کال ہم نے, یہ ہم تو پہلی کال کر رہے ہیں, یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ہم کال اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم لوگ اپوائنٹمنٹ بنا سکیں اس کے ساتھ. فرسٹ کال پہ اس کو پالیسی نہیں سمجھانی, ٹھیک ہے جی؟ فرسٹ کال پہ ہم لوگوں کو بہت سارے کلائنٹ بولتے ہیں نا, جب فون پہ بتا دیں تو فون پہ نہیں بتا کیا ہے آپ کے پاس, اس کو کہہ دیں ہمارے پاس ایک کچھ ایسا کلو چھوڑ دیں کہ ہم آپ کو جو چیز دینے آ رہے ہیں وہ ایسی چیز ہے جو آپ کو فون پہ نہیں بتائی جا سکتی. کچھ چیزیں جو دکھانے کی ہیں اور کچھ بتانے کی, سمجھانے کی, کچھ ڈسکس کریں گے. آپ کی فیملی کے بارے میں مجھے بات کرنی ہے تو کال پہ نہیں بتانا, یہ فیس ٹو فیس بھی ہو سکتا ہے, کال پہ بھی ٹائم لینا ہے. اس کا مقصد ٹو میک این اپوائنٹمنٹ, اس کا مقصد اپوائنٹمنٹ بنانا, نہ کہ اس کو پالیسی سمجھانا, ٹھیک ہے؟ کال پہ جو بھی کہے کہ مطلب پالیسی کچھ اسی طرح اسی پہ بتا دیں, اس کو کہیں سر ایسا پاسبل نہیں ہے, مجھے آپ کے 15 سے 20 منٹ چاہیے جب آپ فری ہوں مجھے وہ ٹائم دیں. 20 لوگوں کو کال, 10 لوگ اٹینڈ کریں گے, 5 آپ کو ٹائم دیں گے, 3 اٹینڈ ہوں گی اپوائنٹمنٹس, 3 میں سے کمپنی کہتی ہے 2 لوگ آپ کو نو بولیں گے یا لارا لگائیں گے, پوسٹ پون کریں گے, 1 بندہ وعدہ کر لے گا کہ ہاں مجھے پلان بنا کے دو, میں جناب اس کو اگر مجھے پسند آ گیا میں فائنل کروں گا. لیکن اس میں بھی 25 ورکنگ ڈیز ہیں, 25 وعدے ہوتے ہیں, تو بھی یہ 25 کے 25 وعدے وفا نہیں ہوتے. اینڈ پہ کتنے ہوتے ہیں؟ 4 یا 5, اور یہی ہمیں چاہیے ہوتے ہیں. اچھا اب یہ لیٹ آئے پانچ, اب اس کو ہم ملٹی پلائی کر لیتے ہیں پورے مہینے پہ. یہ اگر پر ڈے کا دیکھ لیں تو 25 دنوں کا کتنا بنا جی؟ 25 دو 500 کالز کرنی ہے, 500 کالز کریں گے تو اٹینڈ کتنی ہوگی؟ 250. پورے مہینے کی ایوریج نکال لیں, 250 میں سے اپوائنٹمنٹس کتنی بنے گی؟ 125 میں سے اٹینڈ کتنی ہوں گی؟ 75, اور اس میں سے وعدے کتنے نکلیں گے؟ 25, اور 25 سے آپ نے نئے ریفرنس کتنے لینے؟ کم از کم 75, یہ نیو ریفرنس لیں گے, کم از کم 75 ریفرنس. ویسے رول یہ ہے کہ آپ ہر اپوائنٹمنٹ سے 3 نئے ریفرنس لیں. اب ایک طریقہ ہے یہ ریفرنس لینے کا, پروسپیکٹنگ کا, کہ آپ جس بندے کو ملے جس وقت آپ اس کو سمجھا رہے ہوتے ہیں وہ بیسٹ ٹائم ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت وہ فلی موٹیویٹڈ ہوتا ہے. اسے آپ کہیں گے نا کہ سر اپنے 3-4 اچھے دوستوں کے ریفرنسز دے دیں جن تک آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پیغام ان تک بھی پہنچنا چاہیے, تو وہ فوراً سے پہلے آپ کو دے دے گا. اور اس میں آبلیگیشن بھی نہیں ہے کہ اب وہ پالیسی لے یا نہ لے, یہ آبلیگیشن نہیں ہے. میں پیغام پہنچاؤں گا, آپ کے ریفرنس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ مجھے ٹائم آسانی سے دے دے گا, ٹھیک ہے جی؟ اچھا ایک تو یہ ہو گیا, یہ تو ہمارا ڈیلی روٹین کا کام ہے جو ہم نے کرنا ہی کرنا ہے. اب آ جائیں ہم لوگ ریفرنس کا, ایک طریقہ یہ ہو گیا. اب ریفرنس کے ہم لوگ مختلف جو طریقے ہیں ان پہ بات کرتے ہیں, کیونکہ ابھی یہاں پہ موسٹلی لوگ اس فیلڈ کے نئے ہیں, تو آپ لوگوں کے لیے وہ ایگزسٹنگ کلائنٹ والا تو چکر نہیں ہے کہ جی آپ ایگزسٹنگ کلائنٹ سے مزید ریفرنس دیں. آپ کے لیے سب سے پہلا جو ریفرل ہے یا ریفرل کا پوائنٹ ہے وہ ہے آپ کے فادر, برادر, جو بندہ کام کر رہا ہو, یعنی جو ورکنگ میں ہو. فادر ہے, فادر کے دوست, ان کے بہن بھائی, یعنی آپ کے چاچا تایا, ٹھیک ہے جی, اس کے سبلنگز کہہ رہے ہیں. جب ان کو آپ ملیں گے, 5 دوستوں کے آپ ریفرنس لے لیں اپنے والد صاحب سے, 5 کے اپنے بھائی سے, اگر آپ کی سسٹر جاب کر رہی ہیں آپ ان سے لے لیں, ٹھیک ہے, ان کی سہیلیاں بھی تو کام کر رہی ہوں گی نا, کیوں بھائی اگر وہ کام کر رہی تو ان کی سہیلیاں بھی کام کر رہی ہوں گی, ان کے آفس میں کولیگز ہوں گے, 5 ان سے لے لیں, 5 اپنے بھائی سے لے لیں. اس کے بعد آپ کے اپنے پرسنل فرینڈز ہوں گے, آپ اپنا موبائل کھولیں, اس میں ایسے 20 دوست ہوں گے جو اس وقت اچھی پوزیشنز پہ کام کر رہے ہیں, ان کے پاس جائیں,
ठीक है, हर दोस्त के पास जाएं, उनको कहें भाई मैंने आपसे पॉलिसी नहीं लेनी, ना आपको पॉलिसी बेचनी है, मुझे सिर्फ आपसे आपके पांच अच्छे दोस्तों के रेफरेंसेस चाहिए जो इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं। कौन सा क्राइटेरिया? कि वो बंदा हेल्दी हो, वो बंदा वेल्दी हो और वाइज हो, समझदार हो, जिम्मेदार हो अपनी फैमिली के लिए। ठीक है जी, इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरने वाले पांच दोस्तों के नंबर। अब आपके अगर 20 दोस्त हैं, आपने जब उसको कहा ना यार मैंने आपसे पॉलिसी नहीं लेनी, वो टेंशन फ्री हो गया कि भाई ये एटलीस्ट मुझे तो नहीं कहेगा, ऐसा ही होगा ना कि मुझे नहीं कहेगा ये पॉलिसी का। अच्छा वो दोस्तों का है तो चलो दोस्तों के रेफरेंस दे देते हैं। 20 दोस्तों से आपने पांच से पर हेड से ले लें, पांच की एवरेज रख लें, तो कितने रेफरेंस हो गए? 100 रेफरेंस आपके पास दोस्तों से इकट्ठा हो गया। ये हमने आइडिया लगाया, इससे ज्यादा क्यों? आपने अपनी सिस्टर से रेफरेंस लिए, अपने भाई से, उसके दोस्त, ये फिर आगे चेन बनेगी। जब आप 100 लोगों को मिलेंगे तो 100 में से ज्यादा नहीं तो 200 मजीद रेफरेंस आपको नए मिलेंगे। जिस बंदे को मिलेंगे एक दो नए रेफरेंस लाजमी लेने, ये अपनी हैबिट बना लें कि आपने दो काम करने हैं, नए पोटेंशियल कस्टमर ढूंढने हैं, प्रोस्पेक्टिंग करनी है, और जिस बंदे को मिलना है उस बंदे से नए रेफरेंस लाजमी लेने, बेशक वो पॉलिसी ले या ना ले। समटाइम इस तरह होता है कि जिस बंदे को हम लोग पॉलिसी बेचने गए हैं वो बंदा पॉलिसी नहीं लेता, और जिस बंदे का उसने आगे रेफरेंस दिया होता है वो फॉरन पॉलिसी लेता है। ठीक है जी, तो आपका काम है जिस तरह हमने पहले मिसाल एक डिस्कस की कि आवाज देनी है, सदा देनी है, और अच्छे अंदाज में देनी है कि अगले बंदे को, अब जो हमारा पोटेंशियल कस्टमर होगा या जो हमारा कस्टमर बनने के लायक होगा वो बन जाएगा। एक बात हमेशा ध्यान में रखें, हेल्दी वेल्दी और वाइज, ये कंपनी ने ऐसे नहीं बनाए तीन रूल्स। जो बंदा हेल्दी है, सेहतमंद है, वही पॉलिसी खरीद सकता है। जो बंदा वेल्दी है, जिसके पास 30-35 हजार पर मंथ कम अज कम आ रहा है, वही हमारा अच्छा कस्टमर बन सकता है। ये नहीं है कि कम वाले नहीं बन सकते हैं, बट कम अज कम एवरेज की बात करें। और वाइज, इन दोनों के साथ साथ सबसे अहम चीज वाइज, अगर बंदा समझदार होगा तो पॉलिसी खरीदेगा, अदरवाइज पॉलिसी नहीं खरीदेगा। ठीक है जी, तो इन तीनों क्राइटेरिया पे जो बंदा पूरा उतरता हो उसके रेफरेंस ले। अब हम लोग मार्केट में वैसे निकल जाते हैं, तो या हम लोगों ने अब कुछ अरसे हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं कि एक हम लंबी चौड़ी लिस्ट ले लेते हैं, कॉलिंग शुरू कर देते हैं। अब क्या वो हमारे प्रोस्पेक्ट्स हैं? क्यों जी, प्रोस्पेक्ट्स नहीं है, वो है सस्पेक्ट्स। हाँ जी, वो क्या है? वो प्रोस्पेक्ट्स है, नहीं है वो प्रोस्पेक्ट्स। अब वो क्या है? वो सस्पेक्ट्स है, उनका जस्ट हमें कोई एक चीज मालूम है, जस्ट नाम और कॉन्टेक्ट नंबर, ऐसा ही है। एक प्रोस्पेक्ट के बारे में आपको क्या क्या चीजें, एक सस्पेक्ट प्रोस्पेक्ट में कब तब्दील होता है? जब आपको उसका नाम पता हो, उसकी एज मालूम हो, उसकी रेजिडेंस का पता हो, उसके प्रोफेशन का पता हो, उसका मैरिटल स्टेटस पता हो कि वो बंदा सिंगल है या मैरिड है, उसके पता हो बच्चे कितने हैं, उसकी मंथली इनकम कितनी है और उसका लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, वो एक क्वालिफाइड प्रोस्पेक्ट कहलाता है। अब ये जो हम कहते हैं ना प्रोस्पेक्टिंग के लिए लिस्टें उठा ली, वो फलां जगह से लिस्टें उठा ली, वो प्रोस्पेक्ट्स नहीं है, वो सस्पेक्ट्स है। अब सस्पेक्ट को प्रोस्पेक्ट में आपने ट्रांसफर करना है, फर्स्ट मीटिंग में आप उसको प्रोस्पेक्ट में ट्रांसफर करते हैं, यानी सस्पेक्ट से प्रोस्पेक्ट बनाते हैं। फोन पे बात करते हुए आपने कॉल की, सर आप क्या करते हैं, सर आपकी एज क्या है, मुझे थोड़ा आइडिया दे दे ताकि मैं आपके लिए बेहतरीन अंदाज में तैयारी करके आऊं, आपके बच्चे कितने हैं। आप फोन पे जब बात करोगे एक दो मिनट में ये सारी चीजें पूछी जा सकती हैं, बल्कि एक मिनट में पूछी जा सकती हैं। सर मैं चाहती हूँ कि आपके साथ जो हमारे 15-20 मिनट की मीटिंग हो वो इस तरह से हो कि आपके लिए भी मुफीद हो और मैं पूरी तैयारी के साथ आपके लिए वो अच्छी चीज डिजाइन करके लाऊं जो आपकी फैमिली के लिए मुफीद हो। तो जब आप ये सारी चीजें उसे फोन पे पूछेंगे तो मेरा ख्याल है कि 2-3 चीजें तो वो बता ही देगा, आपको आइडिया हो जाएगा ये बंदा इस तरफ आएगा। और दूसरा, मेंटली रेडी होके जाए जब आप प्रेजेंटेशन के लिए, और वो प्रेजेंटेशन में हम डिस्कस करेंगे कि प्रेजेंटेशन की तैयारी किस तरह होती है। तो ये प्रॉस्पेक्ट,
सस्पेक्ट से प्रोस्पेक्ट बनाए, प्रोस्पेक्ट को जब आपने कॉल की, कॉल से अगला प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। और अब ये तो थे जो हमारे मतलब करीबी हैं लोग, इन लोगों से हम लोग नए रेफरेंसेस जनरेट कर सकते हैं जिन पे हम काम करेंगे। अब ये लिस्टें कभी खत्म नहीं होंगी, इस तरतीब से चलते रहे तो लिस्टें कभी खत्म नहीं होंगी। हर बंदे से नए रेफरेंसेस, हर बंदे से नए रेफरेंसेस, लिस्टों में लिस्टें बनती जाएंगी आपके पास, तो कभी सारी जिंदगी रेफरेंसेस खत्म नहीं होंगे। अब ये तो थे अपने, अब इससे बाहर निकल आए, आपके एक दो चार क्लाइंट बन गए, आपने काम शुरू किया पहले दूसरे चौथे महीने, तो दो चार पांच क्लाइंट मिल गए। क्लाइंट को बेहतरीन सर्विसेज दें, बेहतरीन सर्विसेज से मुराद ये बिल्कुल नहीं है कि हर वक्त जाके उसके उसमें बैठे रहे, स्टेशन पे बैठे रहे, उसकी बर्थडे याद रखें, उसकी मिसेज की बर्थडे याद रखें, उसकी एनिवर्सरी याद रखें, उसके बच्चों की बर्थडे याद रखें। उसको जब आप फील करवाएंगे ना दैट यू आर अ फैमिली मेंबर, कि आप उसके फैमिली मेंबर हो, और बहुत सारी चीजें जो वो खुद भूल जाता है वो आप उसको याद दिलाते हो कि सर आज आपके बेटे का बर्थडे, मैं उसके लिए केक लेके आ रहा हूँ, या एक बुके ले जाए, वो 400 रुपया लगा देंगे तो क्या होगा, अच्छा फील करेगा? आपको तो पता, आपको बर्थडे खुद अपनी याद भी ना हो, इतने मसरूफ को काम में लग रहे आप, इतने मसरूफ हो जाए कि आपको अपनी बर्थडे में याद ना हो, तो आपको वो बंदा फोन करके आपका, यानी आपने किसी के साथ इन्वेस्टमेंट की हो और आपको फोन करके कहे सर आज आपकी बर्थडे है तो मैं केक लेके हाजिर होना चाहता हूँ, आपको कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा ना। तो कल को जब आप अपनी फैमिली में बैठे कहीं पे कोई बात होगी उस प्रोफेशन के रेलेवेंट, जिस तरह इंश्योरेंस है हमारा, ठीक है, इंश्योरेंस के बारे में बात होगी तो आप उसके बारे में राय दोगे या नहीं दोगे? अल्टीमेटली आप राय कायम करेंगे ना, सभी को कहेंगे नहीं यार आप वहां से पॉलिसी ना करवाएं, आप इस बंदे से पॉलिसी करवाएं, कि ये बंदा हमेशा मुझे प्रोफेशनली मिला है और मेरी फैमिली को अच्छे से ट्रीट कर रहा है, मेरे लिए इसने बेहतरीन पॉलिसी बनाई है, अब तो मुझे जो अल्लाह पाक कोई नया बेबी देता है मैं उसकी पॉलिसी फॉरन करवा लेता हूँ। ऐसा होता है, वो कब होता है? जब आप उसको अच्छा फील करवाएंगे। आपके बेशक दो चार क्लाइंट हो, उनके साथ एसोसिएशन में रहे, महीने में एक बार उसको विजिट जरूर करें, हफ्ते में नहीं तो 15 दिन में एक आध बार उसको कॉल या मैसेज जरूर करें उसका हाल चाल पूछने के लिए, ताकि उसको तसल्ली रहे कि आप कंपनी में ही हैं और दूसरा आप उसके साथ रास्ते में हैं। ठीक है जी, करंट होता है ना, मेरे उस्ताद अपना कायसानी साहब कहते होते हैं कि ये जो बल्ब है ये किस तरह जलता है, अगर एक साइड की तारें लगी हो दूसरी साइड की तार ना लगी हो तो क्या बल्ब जलता है? बल्ब तभी जलता है जब करंट पूरा होता है। तो आपने जब क्लाइंट के साथ इस तरह का जकड़बंद करेंगे ना, तो ये जो रिलेशन होगा ये इतना मजबूत होगा जैसे 32 KVA की तारें होती है। तो करंट जब पूरा होगा तो फिर तो जनाब एक बल्ब नहीं चलेगा, फिर कई बल्ब चलेगा। ठीक है जी, तो क्लाइंट के साथ एसोसिएशन यानी हमारे लिए प्रोस्पेक्टिंग का अगला अच्छा जरिया क्या बन गया? हमारे एग्जिस्टिंग क्लाइंट। ठीक है जी, एग्जिस्टिंग क्लाइंट से अब नए प्रोस्पेक्ट, अच्छे प्रोस्पेक्ट हासिल कर सकते हैं। उससे अगला पॉइंट, अब देखें हमारे कुछ एरियाज में, जैसे कुछ लोग गांव से होंगे, अगर हम शहर से भी बात करें तो शहर से भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो कुछ लोगों का अपने एरिया में एक होता है उसे कह दें कि एक असर और रसूख होता है, इमेज बना होता है, जिनको हल्का हाथ बहुत मानता होता है। अब वो उसको हम लोग बोलते हैं सेंटर ऑफ इंफ्लुएंस, सेंटर ऑफ इंफ्लुएंस। अब वो कोई अच्छा डॉक्टर भी हो सकता है, कोई जट जिम्मेदार भी हो सकता है, नंबरदार हो सकता है, जिसको लोग बहुत से अच्छे से मानते हो उसके पास जाए, उसको अपना किसी तरह क्लाइंट बना ले, बेशक गिफ्ट करते हैं हेल्थ कार्ड। हेल्थ कार्ड कितने का? 5-6 हजार रुपए का। मैं सर ये मैं गिफ्ट कर, सिर्फ कि मेरे क्लाइंट्स की लिस्ट में मैं चाहता हूं आप जैसे मोसेस बनने का नाम होना चाहिए। एक दफा अटैचमेंट बन गई, पै गया टोचम, बस फिर हम जनाब अपना महीने बाद 15 दिन बाद जाओ चाय शायद पीते पाते, उसके पास उसके जैसे लोग आके बैठ रहे होंगे ना, उसका उठना बैठना फिर बड़े लोगों में ही होगा। बिल्कुल, जब उसके पास आप बैठे होते हैं, वो कहते हैं ना आप वो क्या कहते हैं खुशबू वाली दुकान से निकले तो और आप लोहार की दुकान में बैठेंगे चिंगारियां पड़ेंगी, जब अच्छे लोगों में बैठेंगे
तो आप उधर जो आने वाले लोग देखेंगे यार ये बंदा बड़ा प्यार शायद सूटेड बूटेड पेंट शर्ट टाइप पहनी होती है कौन है जरा पूछे तो सही। वो ये लाजमी नहीं है कि पहले अटेम्प्ट में सारा कुछ होगा, थोड़ा टाइम लगेगा उस पर। हमारे काम में है ही टाइम इन्वेस्टमेंट, करनी टाइम की इन्वेस्टमेंट है। तो आपने उसमें क्या करना है, उसके पास उठना बैठना है डेली नहीं, 15 दिन बाद 20 दिन बाद गया उसके पास सर मैं गुजरा था मैं चाय पी लूँ ठीक है, कभी स्पेशली चले गए सर ये एक मुझे वो नई बेकरी गोर में खुली थी, मैंने कहा मैं आते ही जरा को टेस्ट करूँ, जरा आप बताएं क्योंकि आपका अच्छा टेस्ट है आप जानते हैं इस क्वालिटी को भी चेक कर सकते हैं गोर में की क्वालिटी कैसे। मैंने घर वालों के लिए लेके जाना था, मैंने सोचा आपके लिए भी ले लूँ जरा मुझे भी अंदाजा हो जाएगा ठीक है जी, उसको अच्छा फील होगा ना, अच्छा फील होगा तो 500-700 की इन्वेस्टमेंट करेंगे। बच्चे बहू का देता सब छोटे बच्चे सिर्फ हेल्थ कार्ड ही मतलब 5 साल बेच लिए अब ये उसकी फैमिली में अब ये हेल्थ कार्ड डोर ओपनर है लोग हेल्थ कार्ड पे काम करो जिस बंदे को जाओ उसको सर हेल्थ के लिए बड़ी जबरदस्त चीज है। अब ना पॉलिसी लें बाद में ले लीजिए हेल्थ के लिए लें 4,500